लघु हवन चिकित्सा में करने के लिए आपको चाहिए हवन सामग्री। हवन सामग्री की जरूरत होगी। तो हवन सामग्री या तो आप घर में भी औषधियां एकत्र करके बना सकते हैं। कुछ औषधियां मैंने नोट की, मैं आपको बताऊंगा। यही औषधियां ही क्यों, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, क्योंकि ये सब जो औषधियां हैं ये ऐसा कॉम्बिनेशन मैंने ढूंढ के निकाला है जो कि स्पेशली फॉर कफ, लंग्स प्रॉब्लम, उनके लिए ज्यादा बेनिफिट है। और इसमें कुछ मैंने एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल औषधियां भी इंक्लूड की हैं, जैसे नीम, तुलसी, ये सब चीजें भी, नीम की छाल, तुलसी की छाल, पिपल की छाल, ये सब चीजें भी मैंने ऐड की हैं। तो मैं बताता हूं, आप नोट कीजिएगा। अगर आप ये औषधियां एकत्र नहीं कर सकते, क्योंकि ये बहुत ही एक बहुत ज्यादा एक मुश्किल वाला काम है, हर व्यक्ति को, लॉकडाउन भी चल रहा है तो हर व्यक्ति को औषधियां एकत्र करने में दिक्कत होगी, तो आप बनी बनाई जो मार्केट में, आप मार्केट से लेके आ सकते हैं हवन सामग्री, किसी भी ब्रांड की ले सकते हैं। मैं किसी ब्रांड को प्रमोट नहीं करूंगा। कोई भी अच्छी आप हवन सामग्री, बहुत सारी औषधियां इसमें मिली हों, वो आप खुद घर पे लेके आ सकते हैं बाजार से। लेकिन अगर किसी को शौक है, किसी को जानना है कि कौन सी हम सामग्री हम ऐड करें, इसको और इफेक्टिव बनाया जाए, तो वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि कुछ औषधियां हैं, जैसे कि आप नोट कर सकते हैं, देसी कपूर, तो ये डलेगा ही डलेगा। चीड़, देवदारू, गिलोय, अगर, कमलकट्ठा, असली केसर, इंच जौ, असली गुग्गल असली होनी चाहिए, दूसरी नकली नहीं। तीनों प्रकार की चंदन भी कई प्रकार के आते हैं, लाल चंदन, सफेद चंदन, बाल छड़, जावित्री, जायफल, सरसों, सौंठ, पुष्कर मूल, गूलर की छाल, बेलपत्र, शंख पुष्पी, चिरायता, खसखस, छोटी पिपली, गोखरू, जौ, मखाना, खोपा, शहद, बादाम, सूखे ही बादाम, जटामासी, तगर, नीम की पत्ती तथा छाल, तुलसी, गिलोय मैं पहले बता चुका हूं, सुगंध वाला, दारू हल्दी बहुत इंपॉर्टेंट, कालमेघ औषधि हम बुखार में भी प्रयोग करते हैं इसको, टाइफाइड के बुखार में भी, लेकिन इसको हम चला रहे हैं तो इसका प्रयोग भी इसमें रहेगा, स्पेशली जो आजकल ये कोविड का सिनेरियो चल रहा है। बच, नागरमोथा और अंत में लौंग। तो इन सब औषधियों का, अगर आप इनमें से अगर सारी औषधियां नहीं मिल रही, कोई बात नहीं, जितनी मिल रही है उतनी ले लीजिए। लेकिन तुलसी की छाल, या तुलसी की छाल बोल रहा हूं, तुलसी के पौधे की थोड़ी जो होती है ब्रांचेस वगैरह या पत्ते वगैरह, वो आप जरूर डाल लीजिए। पिपल की छाल भी डाल लीजिए, नीम के पत्ते, नीम की छाल और गिलोय, ये तो जरूर ऐड कीजिए। नीम, गिलोय, तुलसी, ये इसमें एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं, तो ये तो आप जरूर ऐड कीजिएगा। आप काढ़ा तो लेंगे ही, लेकिन हवन सामग्री में भी इसको इंक्लूड कीजिएगा। तो ये थी आज की वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, और आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि लोगों की मदद हो सके। तो अब मैं आपको अगली वीडियो में मिलता हूँ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, योग करिए और मस्त रहिए। नमस्कार। ओम।